अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद इब्राहिम आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फ़ज़ल करम और शुक्र के साथ आप सब लोग होंगे खैरियत से। आज हम बनाएंगे ग्रीन चिकन कढ़ाई। चले आए देखते हैं ये कैसे बनाई जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल डालेंगे सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन डालेंगे। नमक ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे थोड़ा सा। और 10 से 15 मिनट तक ढक कर पकाएंगे इसको। माशाल्लाह पानी खुश हो गया है। अब हम ग्रीन सॉस डालेंगे इसमें, जो कि हरा धनिया, पुदीना और सब्ज़ मिर्च उसका पेस्ट है, ये हम डालेंगे इसमें। और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब हम इसमें दही ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे अच्छी तरह। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर, वाइट पेपर और गरम मसाला थोड़ा सा। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तकरीबन 5 मिनट तक हम इसको अच्छी तरह भूनेंगे। अब माशाल्लाह बहुत प्यारा कलर आया हुआ है। अब हम इसमें क्रीम ऐड करेंगे। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। क्रीम डाल के तकरीबन 5 मिनट तक हम इसको पकाएंगे और अच्छी तरह चम्मच हिलाते रहेंगे इसी तरह मुसलसल। माशाल्लाह जी, ग्रीन चिकन कढ़ाई हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसको उतारेंगे और सर्व करेंगे। अगर
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो बराए मेहरबानी लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए मोहम्मद इब्राहिम को। अल्लाह हाफ़िज़।